हाय नमस्कार आपण मानक संगी होम किचन को समस्त को स्वागत। मु आज आउ एक रेसिपी बनैबी। मु आज आलू चॉप रेसिपी बनैबी। आपण माने जदि मो चैनल को सब्सक्राइब करि नाहंती ताहले सब्सक्राइब कर नियंतु एमती नुआ नुआ वीडियो देखिया पई। मु आलू एठी 250 ग्राम नेछि ताको भल भाबरे सिझेकी तार चोपा को छडै नेछि। बेसन एठी 200 ग्राम नेछि। गरम मसला अदा रसुन टिके छेचिकी नेछि। हळदी गुंड गोटे लंका काटिछि और लंका गुंड। एपटे गैस ऑन करके गोटे फ्राई पैन बसैछि। सेथरे 2 चम्मच मु तेल दे देछि कहीं ना अदा रसुन को हमें टिके भाजी की नबा। एमतरे कंचा देले भी भल लागिवो हेले भाजी के देले बहुत भल लागिवो खाइबा पई आलू चॉपटा। एबे मु अदा रसुन को पकै नउछि। एबे अदा रसुन को टिके भल से भाजी नबा। एबे लंका गुंड पकेबा। अल्प लंका गुंड अल्प गरम मसला अल्प हळदी गुंड पकेकी भल भाबरे मिक्स करि नबा। बेसी अल्प समय मिक्स करके ताकू गैस को बंद कर देबे। एपटे अल्प लूण देकी आलू को एबे स्वाद अनुसार लूण एबे रखिथिबा मसला को ठंडा करके आलू सहित मिक्स कर देबा और भल भाबरे चकटी नबा आलू को। आलू को एबे भल से चकड़ी नेली। एबे बेसन को गोटे जगह आनिमा। बेसन से ढाली नबा। तार एबे गोटे बेटर तैयारी करिबा। बेटर को बेसी मोटा कि बेसी पतला करिबेनी। एबे मु गुंड मसला रखिथिली पकै नेली। एबे अल्प लूण पकै नेछि। एबे अल्प अल्प पानी देकी गोटे चामच रे आमे गोटे तार बेटर बनै नबा। देखंतु एबे हमर केमिति बेटर भल से बन जाईछि। एबे आको साइड करके रखि नबा। एबे आलू रो गोटे गोल गोल गुळा बनै नबा। आपण आलू चॉप केते छोटो केते बड़ बनै सेही अनुसार आलू को गुळा बनै नेबे। आपण चाहिले एथरे धनिया पत्र किछि भी ऐड करि परिबे। मैं पर भाबरे सब आलू को एमती गोल बनै नेछि। एपटे गैस ऑन करके कड़ाई रे तेल तातिबा पई छाडी देछि। एबे कोन करबा ना आलू गोटे गुला आनिमा ओ बेसन रो बेटर रे बुड़ेई की भल भाबरे मु कड़ाई रे किछि बेसन पकैथली ताते देखिबा पई। एई परि भाबरे आमे सब आलू चॉप गुडी को पकैबा। एबे किछि समय परे हम लेउटेबा संगे संगे पकै के लेउटेबानी। आलू चॉप को एबे लेउटे नउछि। एबे हमर हे जाय छै आलू चॉप। एबे गोटे प्लेट को छाणी नबा आउ रखिथिबा आलू चॉप गुडी को पकैबा।
एबे हमर ହେଇଗଲା आलू चप। आपण माने एमती थरे घरे बनेकी खांतु देखिबे। एबे रखिथिबा मरीच को किछि छाणी नबा। आपण चाहिले टमाटो सॉस चिली सांगरे नै परिबे, हेले एमती मु मरीच को टिके छाणी कि नैची आलू चप सांगरे खाइबाकू। एबे हमर हेइ जाईची आलू चप। आपण माने एमती थरे घरे बनेकी खांतु देखिबे, खाइबा पई बहुत भल लागिबो। भल लागिले मो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करिवे। देखो केते नरम बनिची, केते बढ़िया देखा जाउची। ट्राई करिवे। पुणी आसीबी आउ एक नुआ वीडियो नै कि रहुची। नमस्कार।